करो। ये आपके सामने जैसे स्टार्ट करते बिल्कुल नॉकिंग साउंड हो रही है। दोबारा बंद करो। ये देख सकते हैं, ऑन करो। ये जो कड़क मार रही है इसमें प्रॉब्लम और ब्लैक स्मोक है, पिकअप लो है। हेलो दोस्तों, ये देख सकते हो कि हमारा जो इंजेक्टर है भी इसका बहुत आउट आ रहा है, 49 आ रहा है। पहले जो था इसमें यही प्रॉब्लम थी। हमने इसको दोबारा से क्लीन करा। इसकी नोजल जाम थी, कंट्रोल वाल जाम था, तो आप देख सकते हैं ये फिर भी अपना रेड आ रहा है। तो अब हम इसमें जो काम करेंगे उसके बारे में आपको बताएंगे, हमने इसमें क्या चेंज किया और कैसे ये ओके हो गया। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं नरेंद्र कुमार। हमारा यूट्यूब चैनल है डीजल फ्यूल सॉल्यूशन। तो आप देख रहे हैं जैसा कि हमारे इंजेक्टरों में पहले बहुत प्रॉब्लम थी। ये एसेंट गाड़ी के इंजेक्टर है, इसमें स्मोकिंग और स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी। और जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसको इंजेक्टर को तीनों को क्लीन किया तो सेम रीडिंग आई। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं नरेंद्र कुमार। हमारे पास ये एसेंट गाड़ी आई थी। इसमें पहले नॉकिंग की प्रॉब्लम थी, बहुत ज़्यादा टक टक करती थी और स्टार्टिंग प्रॉब्लम। तो आप देख सकते हैं इसमें येलो कलर की पहले लाइट आ रही थी, अब नहीं है, हमने वो डिलीट कर दी। जैसे इसमें रिटर्न वगैरह थी तो इस कारण हमारा जो VL EM VL LL दोनों आउट आ रहे थे, पायलट इंजेक्शन, प्रो इंजेक्शन। तो ये देख सकते हैं आप, गाड़ी बिल्कुल ओके है। पहले अपना एक्सीलेटर फंस जाता था, ओवर रेस होती थी, टक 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 करती थी। अब धुआं वगैरह कुछ नहीं है। तो हमारे साथ बने रहे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और ये हमारे गोल्डी भाई हैं। क्या बात होगी, किसको भेज रहा? तो ये देख सकते हैं हमारे गोल्डी भाई हैं। और अभी स्कैनर लगाया था तो इसमें जो इसमें लाइट आ रही थी येलो कलर की, वो डिलीट हो गई। अब गाड़ी भी ओके हो गई है। पहले नॉकिंग साउंड बहुत ज़्यादा थी,